दोस्तों ये पागल लड़का मजे से कैंडी चिप्स खाने वाला होता है, तभी ये लड़की देख उसे तुरंत मना कर देती है और जल्दी से भाग कर आती है और उसे एक वायरल वीडियो को दिखाने लगती है। इसमें दिखाया जा रहा होता है कि कैंडी चिप्स को पानी में डालकर कुछ घंटे के लिए रख दे तो कैंडी चिप्स बहुत बड़ा हो जाता है। मेरी तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए जल्दी से एक जार में पानी को डालकर उसमें कैंडी चिप्स को डालने लगते हैं और उसे कुछ देर के लिए रख देते। पर क्या सच में वीडियो में दिखा अनुसार होगा? इसे देखने से पहले आप लोग दूध और शराब में से किसको पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। ये तो सच में कैंडी चिप्स बहुत बड़ा हो